लोक अधिकार लहर वादा करेगी कि असी 3000 रुपया महीना पेंशन देंगे। तुसी उन्हां नूं छड्ड के इन्हां नूं ले आओगे ते सारे दलाल ने 2022 दीआं वोटां दे विच हुण तक विधानसभा दीआं पौड़ियां चढ़े किसी भी बंदे नूं टिकट नहीं देंगे। वो घरां च वड़ गया ते असी बंगाल च तुरे फिरीए। फसलां दे फैसले फिर किसान सड़क ते बह के करूगा कि उत्थे जाके करूगा जिथे फैसले होंदे आ। उस कानून दे विच किसान नूं 1 साल की सज़ा भी है जे वह कंट्रैक्ट तो भजदा है। की जवाब है उन्हां कोले? 2006 च कैप्टन अमरिंदर सिंह खुली मंडी का कानून लैके आया, अकाली दल चुप रहा। 2013 दे विच अकाली भाजपा कंट्रैक्ट फार्मिंग कानून लैके आया, कांग्रेस चुप रही। उन्होंने खंड मिलों वेचिया, कॉटन मिलों वेचिया, गन्ना खोज केंद्र वेचिया, सारा सरकारी बुनियादी ढांचा बर्बाद किया। सत श्री अकाल जी, तुसी देख रहे हो आर एम पी टैलीविजन। मैं रतनदीप सिंह धालीवाल। पंजाब की जी असी गल करते हैं, पंजाब के सियासी रंग की गल करते हैं, जिथे एक पासे रवायती पार्टियां चोन अखाड़े दे विच कुद चुकियां, एक पासे जिहड़ा किसान आ उह दिल्ली दीआं बरूहां ते बैठा गा। नवे दिन नवा रंग देखण नूं मिलदा गा पंजाब की धरती दे उत्ते। इसे दे विच एक नवी पार्टी उपजदी आ, लोक अधिकार लहर। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਣਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੁਰਖੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪ੍ਰਿੰਟ ਮੀਡੀਆ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਮੀਡੀਆ ਹੋਵੇ, ਸੁਰਖੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਕੁਛ ਆ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਣਾਂ ਲੇਟ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ, ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਗੀਆਂ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਧਰੋਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨਿਕਲ ਕੇ। ਬਲਵਿੰਦਰ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਈ ਜੀ ਸਵਾਗਤ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਬਲਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆ ਵੀ 2022 ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਰਵਾਇਤੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਵੀ ਲਾਸਟ ਚਾਂਸ ਆ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਆ, ਕਾਂਗਰਸ ਵੀ ਬੜਾ ਕੁਛ ਕਹਿ ਰਹੀ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ 22 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਿਉਂ ਆ? ਬੜੇ ਲੋਕ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਵੇਂ 92 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਬਣੀ ਸੀ ਜਾਂ 92 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਬਣੀ ਸੀ, ਉਦਾਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਕੁਛ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਦੇਖੋ, ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜੀ, ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਵੋਟ ਪਾਉਣੀ ਆ ਜੀ। ਅੱਜ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਚਰਿੱਤਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਲੀਡਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਭੁਲੇਖੇ 'ਚ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਕਿ 2022 ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਜਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਧੱਕੇਸ਼ਾਹੀ ਅਤੇ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ। ਇਸ ਵਾਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ 2022 ਦੀਆਂ ਇਸ ਵਾਰ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਜੰਗ ਹੈ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚ ਅਤੇ ਲੁੱਟੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ 'ਚ ਹੋਏਗੀ। ਸੋ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ, ਉਹ ਪੂਰੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੋਵੇ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਾਰੀਆਂ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੰਗੀਆਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ। ਕਾਂਗਰਸ ਨੰਗੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਭਾਜਪਾ ਨੰਗੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੰਗਾ ਹੈ। ਸੋ ਕੋਈ ਵੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਨਹੀਂ। ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਰਾਜ ਸਭਾ 'ਚ ਭਾਜਪਾ ਕੋਲੇ ਪੂਰੇ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਉੱਥੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੀ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਸੀਗੇ ਰਾਜ ਸਭਾ 'ਚ, ਬਸਪਾ ਦੇ ਵੀ ਸੀ, ਸਮਾਜਵਾਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੀ ਸੀ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵੀ ਸੀ। ਸੋ ਉੱਥੋਂ ਕਾਨੂੰਨ ਕਿਵੇਂ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ? ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਮਿਲੀ ਭੁਗਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਜਾਣਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਰੋਲ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਅਤੇ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਸਿਹਤ ਢਾਂਚਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਬਾਹ ਕੀਤਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਰਜ਼ਾ ਚੜ੍ਹਾਇਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਲਿਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਕਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਦਲਿਤ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿੱਖ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਹਿੰਦੂ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਰਿਝਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ,
असी सारे धर्मां तो जातां तो मजहबां तो उपर उठ के वोट पावांगे। साडा मुख्यमंत्री दलित होवे प्रवान है, साडा मुख्यमंत्री हिंदू होवे प्रवान है, साडा मुख्यमंत्री किसी भी जाति का होवे सानू प्रवान है, पर ईमानदार होना चाहिए। उदे कोले पंजाब नू बचाउण लई विजन होना चाहिए, वो 14-14 घंटे काम करने वाला होना चाहिए, लटेरा नहीं होना चाहिए। बलविंदर जी एक इतने सवाल हो रहा, जिवें तुसीं कहा भी जिहड़ी कास्ट पॉलिटिक्स आ इहनू पासे करके ईमानदार नाम आना चाहिए सी, ईमानदार शब्द आना चाहिए सी, पर एक पासे ये भी एक विचारधारा बनती जाती है भी जिहड़ी फेस वैल्यू आ जां चेहरे की राजनीति है वो भी कितने ना कितने प्रभाव करेगी, पर जिहड़े आम लोग आ जिहड़े लोग किसानी अंदोलन च जा रहे सी पर उन्होंने काफ़ी गिनती हुण अकाली दल की रैली ते भी आ, कांग्रेस के प्रधान बनते उत्थे भी इकट्ठ हुंदा गा, आए दिन नवीं तस्वीर देखने मिलदियां, ये क्यों आ लोगों की जिहड़ा मन आ जां लोगों का जिहड़ी अंदरली शक्ति आ उहनूं असीं चेंज क्यों नहीं कर सके, इत्थे कित्थे कमी रहेगी? देखो सवाल यह है भी जे किसी रैली च 2000 का कट हो गया तो उन्होंने असी किसी तरह की लोक राय ना मनीए। पंजाब दे विच तां मतलब बस अड्डे ते कोई बांदर लैके भी बैठा होवे 200 जाना उहदे दुआले खड़ा हुंदा है, ये साडी पंजाबियां दी जां भारतीयां दी एक आदत है, ठीक है। कोई एक्सीडेंट हो जाए, कोई JBC मशीन लगी होवे उहदे दुआले भी 50 जाने खड़ जांदे आ। सवाल यह है जिहड़े लोग घरां च बैठे आ चाहे वो जाणू है इन्हां पोलीटिकल पार्टियां दी हर रंग तो जाणू है, इन्हां दी बदमाशी तो जाणू है। सो इस बार दीआं वोटां दे विच लोकां च इक बहुत वड्डी चेतना है, पर बावजूद इस दे वो जिहड़ी लोक चेतना है उहनूं परोणा पएगा इक लड़ी दे विच। उहदे लई असीं उहनां सारे लोकां नूं संघर्षशील आगूआं नूं बेनती करदे हां, भावें वह किसान आगू है, भावें मजदूर आगू है, भावें बेरोजगार नौजवानों के आगू है, भावें मुलाजमान के आगू है, उन्होंने इस समुची शक्ति चैनलाइज करके एक पूरा प्रोग्राम बनाना चाहिए कि साढ़े मसले की ने, सानू लोड़ किस चीज़ की है, असी लुटे क्यों गए हैं और बच किवें सकते हैं, क्योंकि जो आप जंग जितनी होवे दो चीज़ा बेहद जरूरी ने, एक तो निशाना होना चाहिए भी आप पहुँचना कितने है, दूजा नक्शा होना चाहिए भी पहुँचना किवें है। सो किसान जथेबंदियों नू अज लोक अधिकार लहर वालों ते पंजाब दे सारे किसानां मजदूरां ते पंजाब दे वासियां वालों ये बेनती है कि अगर तुसी कोई सही प्रोग्राम सही दिशा ना दिती तां ये बज्जर गलती नहीं होएगी, ये बज्जर गुनाह होएगा। सो उन्हां नू खुद किसे अहुदे दा लालच छड्ड के, देखो असी उन्हां नू ये नहीं कहिंदे कि तुसी आके पॉलिटिक्स करो, उत्थे बैठे एक प्रोग्राम बनाउण, मिसाल दे तौर ते किते वी अकाली दल 500,000 बंदा इकट्ठा करदा है, उत्थे किसान पिंडां दे विच्चों आक्रोश दे विच जाके उन्हां नू पुठे सिद्धे सवाल करदे है, तां बेहतर यही है कि जिहड़े किसान आगू है वो उत्थों ही सवाल करन, ठीक है ना, उन्हां तों जवाब मंगण, की जवाब है उन्हां कोले। सवाल यह है कि हुण तक पंजाब कोले खेती नीति नहीं जिहड़ी 1980 तो बाद बन जानी चाहीदी सी, इहदा की जवाब है अकाली दल कोले, उह जवाब देवे। 2006 च कैप्टन अमरिंदर सिंह खुली मंडी का कानून लैके आया, अकाली दल चुप रहा, 2013 दे विच अकाली भाजपा कंट्रैक्ट फार्मिंग कानून लैके आया, कांग्रेस चुप रही, की जवाब है उन्हां कोले। और जिहड़ा कंट्रैक्ट फार्मिंग का कानून अकाली दल लैके आया है उहदे विच उस कानून दे विच किसान नूं एक साल की सज़ा भी है जे वह कंट्रैक्ट तो भजदा है, की जवाब है उन्हां कोले। उन्होंने खंड मिलां वेचियां, कॉटन मिलां वेचियां, गन्ना खोज केंद्र वेचिया, सारा सरकारी बुनियादी ढांचा बर्बाद किया इन्हां दोहां सरकारां ने, अकालिया ने ते कांग्रेस ने, की जवाब है उन्हां कोले। बलविंदर जी एक मैनूं सवाल होर दस्सिओ भी असी पिछले दिन ना मैं एक इंटरव्यू किया सीगा बूटा सिंह बुरजगिल दा जिहड़े भारतीय किसान यूनियन टकाउंदा दे सूबा प्रधान, उन्होंने कहा भी ये किवें हो सकता भी किसान दिल्ली दीआं बरूहां ते बैठा ते पंजाब दे विच वोटां वाले डब्बे भरी जांदे हुण भी हो सकदा सी वोटां भी रद्द करा दईए, ये सही फैसला हो जे हुंदा गा जे हुंदा गा? देखो सवाल यह है दिल्ली अंदोलन का एक गीत रहा जी, 1907 दे विच जिस वेले किसान अंदोलन चलिया सी जिहदी अगवाई सरदार भगत सिंह दे चाचा जी सरदार अजीत सिंह होरां ने कीती सी, उस वेले बांके बिहारी दा एक लिखिया गीत, पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभाल ओए लुट लिया माल तेरा लुट लिया माल, इसे तरह इस बार एक गीत चलिया जिहड़ा पूरे अंदोलन च गूंजिया, हर ट्राली ते गूंजिया, हर किसान पंचायत च गूंजिया, वो सी के
तैनू दिल्ली नहीं कट परेशान करूगा पर फसलों के फैसले किसान करूगा। मेरा सवाल है सरदार बूटा सिंह बुरजगिल होरां नू कि फसलों के फैसले फिर किसान सड़क पर बह के करूगा कि उत्थे जाके करूगा जिथे फैसले होंदे आ विधानसभा च ते देश की संसद च। तुसीं की करोगे, कांग्रेस नू ले आओगे? 1995 दे विच विश्व व्यापार समझौता जदों WTO नाल समझौता हुंदा 1991 च ते 1995 च कौन करदा है? 2008 दे विच पूरे भारत दे विच सैलो बनन दा समझौता हुंदा है, कौन करदा है? कांग्रेस करदी है। तुसीं उहनां नू छड्ड के इहनां नू ले आओगे? ते सारे दलाल ने जिन्ना चिर तुसीं विधानसभा ते संसद दे विच कारपोरेटां दे दलालां नू देश नू वेचण वालियां नू पासे नहीं करदे उन्ना चिर तुसीं इह जंग नहीं जित सकदे। सो सवाल इह है किसान आगू किसी भी तरह का लालच छड्डण पिछों जिन्ना पोलिटिकल पार्टियां दे हत्थां च उन्हां दे पूंजे फड़े हुए है, पूछां फड़ियां भी हैं, उन्हां नू छड़ाउण और ये ऐलान करन के असी इलैक्शन नहीं लड़ांगे, असी लोकां नू इलैक्शन लड़ावांगे। हर हलके दे विच इक कमेटी बने। सवाल पता की है, अज जिन्नी तरह का भी माफी है साड़ी जिन्नी भी समस्या है उहदे पिछे कौन है? पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल माफिया उहदे पिछे है। एक बंदा फैसला कर दिंदा है कि 117 सीटां कौन लड़ेगा, भावें उह कैप्टन है, बादल है, केजरीवाल है। एक बंदा, दो तीन बंदे फैसला कर दिंदे है कि पूरे देश च संसद कौन लड़ेगा। सो सवाल यह है कि हर हल्के नूं किला बनाया जाए, इन्हों का माफिया तोड़न वास्ते असल लोकराज लियाउण दा इह टुकमा समय अज पंजाब आर्थिक पक्षों, मानसिक पक्षों, शरीरक पक्षों गुलाम हो चुके हैं। असी कारपोरेटां दे अधीन हो चुके हैं। अज कारपोरेटां दे कोले साडे तेल दा सारा कारोबार है। असी रिलायंस दा पंप बंद करता, बाकी पंपां ते जिहड़ा तेल विकदा उह किहदा विकदा? रिफाइनरियां रिलायंस कोले ने। असी उन्हां दा स्टोर बंद करता, घरे तीन सिलंडर रख ले, गैस कौन कढ रिहा है? रिलायंस कढ रिहा है। सो सवाल यह है कि अज ट्रैक्टर उहदे कोले है, अज बीज उहदे कोले है, अज साडे रसोई च पिया समान उहदे कोले है, अज साडे गुसलखाने च पिया समान कारपोरेट कोले है, वह घरां च वड़ गया ते असी बंगाल च तुरे फिरीए? लड़ाई किवें लड़ी जानी है? उहदे लई एक नक्शा बनाउणा पवेगा, नहीं तो लोगों की जिहड़ी मेहनत है वह हुण तक जाया हुंदी रही है और हुण भी जाया होएगी। सो किसान आगूआं नूं बेनती है कि इहदे ते एक स्पष्ट प्रोग्राम दिता जाए, हर हलके दे लोग आपदा उम्मीदवार खड़ा करन। एक पासे पंजाब नूं लुटण वालियां पोलिटिकल पार्टियां आपदा कबूतर उड़ाउणगियां ते दूजे पासे संगत एक उम्मीदवार खड़ा करे और उहदा इलैक्शन खुद लड़े, उहदा रुपया ना लगन दिता जाए, फिर पंजाब बच सकदा है और पंजाब तो सिख के बाकी दे राज उहदा अनुकरण करनगे, फिर भारत बच सकदा है, फिर देश की संसद दे विच किसान मजदूर ते किरती लोग जिहड़े हैगे आ उह पहुँच सकदे आ। इह तों इलावा कोई चारा ही नहीं है। बलविंदर जी, एक लोक अधिकार जिहड़ी लहर आ, तुहाडी मीटिंग हुई है किसान आगूआं नाल, राजेवाल साहब नाल, जां होर जे आपां संयुक्त मोर्चे की गल करदे उहनां नाल कोई बैठक हुई है भी आ जिहड़ा तुसीं समझा रहे हो गलबात समझाई है उहनां नूं? देखो, सरदार सुखदेव सिंह कोकरी होरां नाल जदों पहला असूल मंच चलदे सी, हाँ वो ये सारियां गल्लां हुंदियां रहियां। उस वेले असीं अंगहीन बुढ़ापा विधवा पेंशनां दी लड़ाई लड़दे सी ते मैं बार बार उन्हां नूं कहिंदा सी कि पेंशन लैणा सब दा हक है, ठीक है, और वो भी घट्टो घट 5000 रुपया महीना मिलनी चाहीदी है, क्योंकि जे DC रिटायर हुंदा है तो आपदी तनखाह दा अध लैंदा है। किसान ते मजदूर नूं जदों तुसीं पेंशन देनी है जां दुकानदार नूं तां जिहड़ी घट्टो घट दिहाड़ी है सरकार ने निश्चित की है उहदा अध मिलना चाहिए, वो अज 325 है, उहदे हिसाब से 5000 रुपया बनता है। सो पंजाब 40 लाख लोग है जिहड़े पेंशन के हकदार है और ये सोशल सिक्योरिटी एक्ट के तहत हरेक बजुर्ग नूं मिलनी चाहिए है, विधवा ते अंगहीन नूं मिलनी चाहिए है, उहदी लड़ाई क्यों नहीं लड़ रहे है? ठीक है ना, जे मैनू दसो। नहीं, मैं मेरा सवाल यह भी मीटिंग हुई है, हुण हुई है कोई? नहीं, देखो मीटिंग जिहड़ी हैगी है किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के जिहड़े आगू ने उन्हां नाल हुई है, उन्हां दे प्रोग्रामां च असीं बोले भी हाँ, ठीक है, इधरले पासे इधरले पर वह सियासत वाली जिहड़ी गल हैगी है वह कहिंदे भी असीं सियासत नहीं करनी, पर जे चंगे लोग खड़नगे तां उन्हां दे नाल मतलब असीं उन्हां दी मदद कर देंगे। 117 दे 17 तुहाडे कोले बंदे तैयार आ? देखो, साडे कोले बंदे तैयार नहीं है, असीं हलकियां च कमेटियां बना रहे हैं सूझवानां दियां और वो सूझवान उम्मीदवार जिहड़ा हैगा खड़ा करनगे, जिहड़ा ब्लूप्रिंट तुसीं दित्ता है बिल्कुल उहदे मुताबिक जिस बंदे नूं वो खड़ा कर देणगे असीं इलैक्शन नहीं लड़ने। उदों तक फाइनल हो जू दसंबर तों? मैं कहा जी दसंबर की नवंबर च फाइनल हो जाएगा और
हर बंदे दे हाथ च नक्शा होएगा कि पंजाब किवें बचेगा, क्योंकि हर बंदा सिपाही बनेगा इस लड़ाई। मैनीफेस्टो भी पहले दसोंगे 101% पंजाब किवें बचेगा दसांगे, उही मैनीफेस्टो होएगा। रोड मैप मुख्यमंत्री दा जिहड़ा ऐलान करनगे, जिहड़े हलका कमेटियां द्वारा उम्मीदवार खड़े किए जाणगे वह बैठ के फैसला करनगे, पर पंजाब दा मुख्यमंत्री वह होएगा जिहड़ा 14 घंटे कम कर सकदा होवे, ईमानदार होवे, जिहदे कोले विजन होवे वह मुख्यमंत्री होएगा। अज तुसीं इत्थे पहुंचो, महाराज पहुंचो, लखा सिंह सधाणा आ रहे ने, लखा सिंह सधाणा भी हिस्सा हो सकदे ने लोक अधिकार लहर दा, गलबात होई है। बिल्कुल, लखा सिंह सधाणा पंजाब तों बाहर थोड़ी है, वह पंजाब दा पुत है, होई है गल, ठीक है। नहीं, मेरी गल उहनां नाल कोई नहीं होई, पर अगर वह पंजाब नूं बचाउणा चाहुंदे आ तां असीं उहनां नूं इही बेनती करदे आ कि लोक राजी ढंग दे नाल हर हलके की कमेटी बने, किसान आगू खुद इलैक्शन ना लड़न, जिस तरह लोक अधिकार लहर नूं चलाउण वाले एग्जैक्टिव दे मैंबर इलैक्शन नहीं लड़नगे, असीं उहनां बंदियां दी मदद करांगे जिहड़े हलका कमेटी द्वारा खड़े किए जाणगे, असीं उहनां लई घर घर पिंड पिंड जाके वोटां मंगांगे, असीं नौकरियां तक छड्ड दित्तियां उहदे वास्ते, क्योंकि पंजाब बचेगा तो साडा घर बचेगा ना, सवाल इह है। तुहानूं लगदा जिहड़ी इह हुण राजनीति चल रही है, खास करके जिहड़ी राजनीति चलदी आ रिश्तियां नूं लैके, जां ओह उहदा साला जां फलानी, जिहड़ी ओह चीज़ां व्यंग चलदियां, तुहानूं लगदा वी लोक ओह चीज़ां नाल जिवें चुटकले आ, इक बड़ा सोशल मीडिया ते वायरल हो रहा वी तिन्ने कमेडियनां ने इह ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਲੋਕ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਆਉਣਗੇ, ਬਟਨ ਨੱਪ ਕੇ ਆਉਣਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਅਗਰ ਜਰਨੈਲੀ ਸੜਕ ਬਣ ਜੇਗੀ ਤਾਂ ਲੋਕ ਲਿੰਕ ਰੋਡਾਂ ਛੱਡ ਦੇਣਗੇ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਰਨੈਲੀ ਸੜਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਓਗੇ, ਉਹ ਸੜਕ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅੱਜ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆਗੂਆਂ 'ਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਸੜਕ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅੱਜ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਗੂਆਂ 'ਤੇ ਹੈ, ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ 'ਤੇ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀਆਂ 'ਤੇ ਹੈ। ਸੋ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਰਾਜੀ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ उम्मीदवार खड़ा करके ओदी इलैक्शन लोगों की मदद नाल लड़ी जाए, और उस सरकार ने करना की है ये एजेंडा पहलों तय होना चाहिए। पंजाब दे मुख मुद्दे जिदे च खेती नीति की होएगी, व्यापार नीति की होएगी, एजुकेशन ते हेल्थ नीति की होएगी, भ्रिष्टाचार किवें खत्म होएगा, नशियां दी जड़ किवें पुट्टांगे, ये पंजाब दे असल मुद्दे ने। पानी किवें बचेगा, वातावरण किवें बचाया जाएगा, इन्हां मुद्दियां ते इलैक्शन नहीं लड़ांगे तो पंजाब खत्म हो जाएगा। जिहड़ा मुफ्तखोरी वाला वादा कर रहे ने 900 यूनिट फ्री, 1000 किलो आटा फ्री, फलाना फ्री, दाल, वह तुसी करोगे? सवाल ही पैदा नहीं हुंदा। असी तीन चीज़ां दसनिया चाहुंदे आ। पहली गल, आने वाले समय च जिहड़ा संकट है, पंजाब दा कणक झोना 2022 तो बाद नहीं विकेगा, सानू खेती नीति दी लोड़ है, वह बनाउणी पएगी, और कांग्रेस अकाली दल ते आम आदमी पार्टी कोई खेती नीति नहीं देगी। दूजी गल, पंजाब दे मुलाजमान नूं आउण वाले टाइम च तनखाह नहीं मिलेगी, उन्हां दीआं तनखाहां ते कट लगणगे, नौकरियां खत्म होणगीआं, बेरोजगारी वधेगी। और तीजी गल, जिहड़े ये मुफ्त वादे कर रहे हैं वह मुफ्त वादे ये पूरे नहीं कर सकणगे, क्योंकि सूबा 3 लाख करोड़ का करजाई है, टोटल GDP का 3% 5% करजा चुकया जा सकता है, वह सरकार चुक चुकी है। अज 48,138 करोड़ रुपये का ब्याज ते उहदियां किश्तां जिहड़ा करजा चुकया होया है, और सरकार ने इस साल 38,000 करोड़ होर करजा चुकया है। 2022 तो बाद कोई भी अदारा सरकार नूं करजा नहीं देगा, और पंजाब दा दुआला निकलेगा, और लोग जे जागणगे, लोकां दी सरकार बना लैणगे, तां फिर रेता बजरी शराब ट्रांसपोर्ट दे पैसे खजाने च जाने शुरू होणगे, ते जिन्हां ने पंजाब नूं लुट्टिया उहनां दीआं जायदादां जब्त करके सरकारी खजाने च पाईआं जाणगीआं, उहदे नाल ही पंजाब बचेगा। और पंजाब दे लोकां नूं इस वार जाग जाना चाहिए, साडे वल्लों जिहड़े वादे होणगे उह बेहद जैनुअन होणगे, उह उहनां लोकां लई होणगे जिहड़े लोक सचमुच उहदे मदद दे पात्र ने, और उहनां नूं फिर उह चीज़ां जिहड़ियां दित्तियां वी जाणगीआं। लोक अधिकार लहर वादा करेगी कि असीं 3,000 रुपया महीना पेंशन देंगे, और देंगे भी। लोक अधिकार लहर वादा करेगी कि असीं एजुकेशन ते हेल्थ देंगे, असीं खेती नीति देंगे, असीं भ्रिष्टाचार नूं किवें खत्म करांगे उह तरीकाकार दसांगे। एक मैनूं जांदे जांदे एक होर सवाल दस दिओ, जिहड़े लीडर ने कुछ अकाली दल तो रिटायर हो गए, कईआं नूं कढ़ता गए टकसाली अकाली दल चले गए, जां जिहड़े होर पुराने लीडर ने, जे वह आना चाहुणगे उहनां नूं कोई टिकट मिलेगी, उहनां नूं वैलकम करोगे कि नहीं?
देखो लोक अधिकार लहर ने पहले दिन ही ऐलान किया है कि 2022 दियां वोटां दे विच हुण तक विधानसभा दियां पौड़ियां चढ़े किसी भी बंदे नूं टिकट नहीं देंगे, क्योंकि हुण तक सारे फेल होए ने, कोई भी मुआफ नहीं किया जा सकता। तुसीं ये भी रखोगे भी जिहड़ा एक वारी बग गया दोबारा उन्हूं टिकट नहीं मिली गांह वाले 5 साल? नहीं, देखो सवाल यह है कि लोक अधिकार लहर पार्टी का जिहड़ा संविधान बनाया उहदे दो चीज़ां जिहड़ियां ने वह मुख ने। पहली गल कि कोई भी बंदा दो वारी तो वध एग्जैक्टिव दे विच नहीं रह सकेगा, और दूजी गल किसी भी बंदे नूं दो वारी तो वध टिकट नहीं मिलेगी, ताकि कब्जा जिहड़ा हैगा वह खत्म होवे और चंगी पनीरी जिहड़ी हैगी आ चंगे लोग हमेशा रूटीन दे विच अग्गे वधदे रहन और एक चंगी पिरत पवे, इहो ही लोक राज है। जी बलविंदर जी दी समाज दा धन्नवाद जी। शुक्रिया जी, बहुत बहुत मेहरबानी। सो यह सी बलविंदर सिंह लोक अधिकार लहर तो, जिन्होंने दस्या भी साडी पार्टी के एजेंडे अलग होणगे, पंजाब लई असी कुछ चंगा करना चाहुंदे आ, अगे फिर बने रहांगे पंजाब दी राजनीति दीआं खबरां दे नाल। अपने दोस्त रतनदीप सिंह धालीवाल नूं इजाजत, देखते रहो आर एम बी टैलीविजन। धन्नवाद जी।